एक गांव में दो दोस्त रहते थे। रवि अमीर था, मोहन गरीब। फिर भी दोनों हर वक्त साथ रहते, हंसते और एक दूसरे की मदद करते। एक दिन रवि के घर में आग लग गई। सब लोग भाग गए, मगर मोहन दौड़ पड़ा और बोला, दोस्त, घर फिर बन जाएगा। पर तू नहीं। उस दिन रवि रो पड़ा और बोला, तू गरीब नहीं, तू तो मेरे दिल का अमीर है।